बेबी एंड मोम। आज हम जिस टॉपिक पे डिस्कस करने जा रहे हैं वो टॉपिक है कि कैसे हम अपने बेबी के कोल्ड एंड कफ को क्योर कर सकते हैं बिना दवाइयों को यूज़ किए। और ये है एक होम रेमेडी जिसको आप इजीली घर पे कर सकते हो। इजीली आप इस घर पे ही बना सकते हो। एक्चुअली ये जो मैं इसकी जर्नी के बारे में बताऊंगी कि होम रेमेडी के बारे में मैंने कैसे इसको अपने घर में भी मतलब अपने बेबी के लिए खुद से बनाया और ये इसके बारे में मुझे कैसे पता चला। तो स्टार्टिंग में क्या हुआ था कि जब मेरे बेबी को कोल्ड एंड कफ हुआ था तो मैंने दो डॉक्टर्स को चेंज किया और उसको कोल्ड जा ही नहीं रहा था। इतनी दवाइयाँ देने के बावजूद भी उसको कोल्ड नहीं जा रहा था। तो मैंने नेट पे भी सर्च किया कि मुझे लगता है और मुझे पर्सनली भी लगता है कि छोटे से बच्चे को दवाइयाँ नहीं देनी चाहिए। इससे मोस्ट बेटर है कि आप घर पे ही होम रेमेडी बनाएं करें और बेबी को बिना दवाइयों के ठीक करें। एज पर आयुर्वेदा भी हमको जो छोटा सा बच्चा होता है उसको दवाइयाँ नहीं देनी चाहिए। और इसके लिए मैंने बहुत सारी होम रेमेडीज को यूज भी किया। जैसे किसी ने मुझे बोला, किसी ने मुझे एडवाइस दी कि भाई तुम अजवाइन लो, उसको तवे पे गर्म करो और उसको बेबी को सेको, उससे कभी उसकी चेस्ट सेको, कभी पीठ पे लगाओ। तो मुझे सबने कुछ ना कुछ एडवाइस दी। किसी ने बोला खाने में दो, मैंने और किसने कहा कि अजवाइन को मस्टर्ड ऑयल में डाल के बेबी को मसाज करो। मैंने सब कुछ किया फिर भी मेरे बेबी का कोल्ड जाने का नाम नहीं ले रहा था। और उसके बाद मैंने फिर डॉक्टर रिपोर्ट चेंज किया तो वो जाने का नाम नहीं था। मेरे बेबी जो है वो रात को सो ही नहीं पा रहा था। तो हार के मैंने फिर क्या किया कि मैंने नेट पे सर्च किया कि कैसे कर सकते हैं। तो 3-4 होम रेमेडीज मैंने खुद से की और एक होम रेमेडी जो बेस्ट जो वो काम करी और मैं चाहती हूँ कि ये होम रेमेडी आप भी करें जिससे आपका बच्चा जो है आराम से रात को सोए और आप भी टेंशन फ्री होके जो है बेबी से टेंशन फ्री हो जाए कि अब मेरा बेबी जो है वो आराम से सो रहा है। तो लेट्स सी द वीडियो। एक कटोरी में कपूर ले लें और दूसरी कटोरी में 2 चम्मच घी ले लें। आप गाय का घी यूज़ कर सकते हैं। डिब्बी ले लें जिसमें हम बाद में ये रेमेडी को डालेंगे, बेबी रब को डालेंगे। अब हम ये पैन ले लेते हैं और गैस को ऑन करते हैं। तो गैस को जो है वो कम ही कर लें तो बेस्ट रहेगा, क्योंकि अब हम घी जो हमने लिया है कटोरी में उसको पैन में डालेंगे और जब तक ये मेल्ट होता है तब तक पकाएंगे इसको। हम घी का मेल्ट होने का वेट करेंगे। अब देखिए घी मेल्ट हो चुका है, गर्म भी हो चुका है। ये सब कम आंच में किया गया है। अब आप इसमें कपूर को डाल दें। कपूर को कभी भी ज़्यादा आंच में नहीं पकाना चाहिए, मतलब गर्म नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये गैस पकड़ लेता है। तो आप कम आंच पे ही रखें तो बेस्ट रहेगा। अब आप इसको मेल्ट होने तक का वेट करेंगे कि हमारा कपूर जो है वो मेल्ट हो जाए। थोड़ी सी फ्लेम बढ़ा सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि ये मेल्ट हो जाए। तो देखिए अब थोड़ा थोड़ा मेल्ट हो रहा है। तो कपूर के मेल्ट होने तक वेट किया जाएगा कि तो ये जब ये मेल्ट हो जाएगा तो जैसे जो बेबी रब होता है जो मार्केट में मिलता है वैसा ही फ्रेगनेंस देगा। आप इसको खुद भी कर सकते हैं। अब इसको हम ढक लेंगे कि इसकी जो वेपर्स हैं वो उड़ ना जाएं और 5 मिनट तक वेट करेंगे। अब ये ठंडा हो चुका है। 5 मिनट बाद अब हम इसमें देखेंगे ये ठंडा हो चुका है। और अब हम इसको जो हमने शुरू में खाली डब्बी ली थी अब हम इसके स्टोरेज के लिए यूज़ करेंगे। तो आप इसको स्टोर करके 2-3 बार 4 बार बेबी को जो है लगा सकते हो और आप खुद पे भी अप्लाई कर सकते हो। तो कृपया करके मार्केट से ना लें और इसको स्टोर करके रखें। यूज़ करने का तरीका भी बहुत इजी है। बेबी के चेस्ट पे, बेबी के हेड पे और बेबी के पैरों पे मसाज करें। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, जिससे मुझे मोर एंड मोर मोटिवेशन मिले। थैंक यू सो मच। बाय बाय।